ये गायनेक होती है ना, उसको नीचे देखने वाली डॉक्टर बोलते हैं। आप रवि गुप्ता और सौरभ पांडे का फ्लेम्स निकालो ना तो गे निकलता है। ऐसे तो रवि वेजिटेरियन है, पर इनको अंडे बहुत पसंद है, सौरभ के। रवि ने तो अपने बाल भी इसीलिए बड़े किए क्योंकि सौरभ को बहुत मजा आता है।